हेलो गाइस, हम सीपीसीटी के लिए हिंदी टाइपिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं। चलो देखते हैं कैसे प्रैक्टिस करेंगे। पीछे बरदाते बरदाते दौरान ग्रंथ अतीत गया जर्मन छुआ चरहा छोटी लूट नाश्ता फौजों हिंदी स्पेनिश बहा इसलिए जादू अभी आना जाएंगे 10वां कागज लगती बैसाखी ज्यादा तोर समझ लगाया खूबसूरत ताकि मजा रोक जोड़ी आई पाउंड देर बकरियों फौज देना पालन जरूर सफल अपना हिरन लकड़ी बिल्लियाँ लंबा भालू एवं दायां मुड़ना की नकारात्मक अधिक पहलू गेंद खान अनानास राजा
घेतला पण तो